ये एक फ्रैक्शन का क्वेश्चन है जहाँ पे 11/13 प्लस 13/11 इसका हमें आंसर बताना है और यहाँ पे 4 ऑप्शन दे दिए हैं, एक सही आंसर हमें बताना है। तो क्या करते हैं, हम नॉर्मली क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इसके मल्टीप्लाई करेंगे और क्या करेंगे, ये इनको मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहला क्या आएगा, यहाँ पे आएगा 11 और 11, 11 इंटू 11 प्लस यहाँ पे आएगा 13 इंटू 13 डिवाइडेड बाय, ये इनका करेंगे 13 इंटू 11 कितना बनेगा, 11 इंटू 11 ये बनेगा 121 प्लस 13 इंटू 13 बनेगा 169 डिवाइडेड बाय 13 इंटू 11 कितना बनेगा, ये 3, ये 4, ये 1। ठीक है, अगर इनको जोड़ेंगे तो ये बनेगा 0 और ये बनेगा 9 और ये बनेगा 2, 290 और डिवाइड में क्या है 143। ये आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर कौन सा बनेगा, ये ए बनेगा।